क्या कि सीसन फार्मास्यूटिकल की जो राजस्थान और मध्य प्रदेश में सिरप पीने से बच्चों की डेथ हुई थी, उसके बारे में हम लोग जांच कर रहे हैं। अभी तक जहां तक हम लोगों ने पता किया, किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में सीसन की सप्लाई नहीं है, ना ही हमारे वेयर हाउस में सप्लाई है। तो इसलिए हम लोग सारे प्राइवेट मेडिकल स्टोर को चेक कर रहे हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल को कर रहे हैं, और जो है नर्सिंग होम को चेक कर रहे हैं, सभी लोगों को चेक कर रहे हैं कि कहीं पे भी अगर सीसन का मिलता तो हम उसको तुरंत सीज करेंगे और सैंपल लेके उसको कार्रवाई करेंगे। अभी सर यहाँ पे नहीं, यहाँ पे कोई भी सीसन फार्मास्यूटिकल की कोई भी प्रोडक्ट यहाँ पे नहीं है। और इसके साथ साथ लखनऊ में कहाँ? और लखनऊ में हम सभी लोग जगह चेक कर रहे हैं। अभी हमने प्राइवेट मेडिकल स्टोर पे चेक किया है और सारे गवर्नमेंट हॉस्पिटल को चेक करेंगे, सारे मेडिकल स्टोर को गांव में भी हम लोग चेक करेंगे, कस्बों में भी चेक करेंगे। कहीं पे अगर मिलता है तो हम लोग तत्काल उसको सीज करके कार्रवाई करेंगे। सरकार ने भी एडवाइजरी जारी बिल्कुल, सरकार ने, हाँ, ऐसे में सरकार ने एडवाइजरी जारी किया है कि कम छोटे बच्चों को न दिया जाए सिरप। और चूंकि वो महानिदेशक का एडवाइजरी है, उनके स्तर से डिटेल आपको लगेगा। हम लोग तो सिर्फ मेडिकल स्टोर को चेक कर रहे हैं कि कहीं पे उसका प्रोडक्ट तो नहीं है, उस तरह के सिरप तो नहीं बिक रहे हैं।